नोकिया C30 चार्जिंग प्रॉब्लम। चार्ज नहीं होता है। शुरू करने से पहले मैं आप सबका स्वागत करता हूं आपका अपने जी मोबाइल टेक यूट्यूब चैनल में। चलिए शुरू करते। आपको मेरी वीडियो पसंद आती हो तो लाइक जरूर करें और साथ ही साथ बेल आइकॉन को प्रेस करना नहीं भूले।